इस वक्त की बड़ी खबर, इजराइल में हवाई हमले का अलर्ट। उत्तरी इजराइल में वजह सायरन, गाजा की तरफ से हमले का अलर्ट। सीज फायर की खबरों के बीच इजराइल में अलर्ट। इस वक्त की बड़ी खबर, इजराइल में हवाई हमले का अलर्ट। उत्तरी इजराइल में वजह सायरन, गाजा की तरफ से हमले का अलर्ट। सीज फायर की खबरों के बीच इजराइल में अलर्ट। इस वक्त की बड़ी खबर, इजराइल में हवाई हमले का अलर्ट। उत्तरी इजराइल में वजह सायरन, गाजा की तरफ से हमले का अलर्ट। सीज फायर की खबरों के बीच इजराइल में अलर्ट।